ये मेरे पास बनने के लिए आया है डेनॉन AVR रिसीवर है। इसका मॉडल नंबर है देखो AVR 3311। और इसका जो फॉल्ट है इसमें डिस्प्ले वगैरह सब आ रहा है, ऑन ऑफ सब हो रहा है, मगर इसमें साउंड नहीं आ रहा है, आवाज़ नहीं आ रही है। जब सब खोल के रखा हुआ है इसको। ये है डिजिटल बोर्ड, HDMI हर चीज़ इसमें है। साउंड भी इसमें से पास होता है। सब तो पूरा खोल दिया है इसको मैंने, साफ सफाई भी चालू है। इसका फॉल्ट क्या निकलता है देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में अपलोड करता हूँ जो भी फॉल्ट रहा है। थैंक्स फॉर वॉचिंग।